हरे भरे जंगल में एक खूबसूरत मोर रहता था। जब वो अपने पंख फैलाकर नाचता तो पूरा जंगल उसे रुककर देखता, लेकिन फिर भी ये मोर बिल्कुल खुश नहीं था। वो अक्सर आसमान में उड़ते तोते को देखता और मन ही मन सोचता, इसका जीवन कितना मस्त है, ये तो जब मर्जी आसमान में उड़ान भर सकता है। एक मैं हूं जो सिर्फ जमीन पर नाचना जानता हूं, लेकिन उड़ नहीं सकता। सब लोग उड़ने वालों की इज्जत करते हैं, उसी की तारीफ करते हैं, मेरी कोई तारीफ नहीं करता। मैं किसी काम का नहीं, बस एक दिखावे की चीज हूं। धीरे धीरे मोर ने नाचना बंद कर दिया। अब वो खुद से नजरें चुराने लगा। सोचने लगा, अगर मैं उड़ नहीं सकता तो शायद मैं कमजोर हूं। एक दिन जंगल में एक बड़ा उत्सव हुआ। बंदर ने करतब दिखाई, तोता हवा में कलाबाजियां खाने लगा, हिरनी ने छलांगे मारी, लेकिन मोर मायूस चुपचाप किनारे खड़ा था। यह देख मोर के पास एक छोटी सी गिलहरी आई और बोली, मोर भैया आप नहीं नाचेंगे, आपके बिना तो ये मेला अधूरा लगेगा। मोर ने सर झुका लिया और बोला, सब उड़ते हैं, छलांग लगाते हैं, मैं तो बस नाचना जानता हूं, वो भी जमीन पर, इसमें क्या खास बात है। गिलहरी कुछ नहीं बोली और मोर को एक झील के पास ले गई। मोर झील में झांका और पहली बार उसने अपने चमकते पंख देखे। अपना सुंदर शरीर उस झील में देखकर मोर बड़ा खुश हुआ। मोर खुशी से दिल खोलकर नाचने लगा। तेज हवा चली, बारिश की बूंदें गिरी, झील की चारों तरफ लोग जुटने लगे और नाचते हुए मोर की तस्वीरें खींचने लगे। उसकी उड़ान के बारे में कोई नहीं सोच रहा था, सब बस उसे नाचते हुए देखना चाहते थे। मोर बड़ा खुश हुआ और सोचने लगा, आज तक मैं लोगों को कंपेयर करके वैसे ही दुखी हो रहा था, मेरे अंदर तो सच में खूबसूरती है जिसे लोग बड़ी चाव से देखते। एक जंगल में कौवा रहता था। वो हर रोज अपने आप को आईने में देखता और उदास होकर बोलता, मैं कितना काला हूं, मेरी आवाज भी कर्कश है, ना लोग मुझे देखना पसंद करते, ना मेरी कोई तारीफ करता। एक दिन वो दुखी होकर हंस के पास गया। हंस को जाकर बोलता है, हंस भाई तू कितना सुंदर है, सफेद रंग, मस्त मस्त झील सा जीवन, कितना शांत है तेरा जीवन, काश मैं भी तेरे जैसा होता। हंस मुस्कुराया और बोला, किसने बोला कि मेरा जीवन शांत है, मेरे जीवन में बिल्कुल शांति नहीं है। बाहर से तुझे ऐसा लग रहा होगा कि मैं कितना मस्त तरीके से पानी में तैरता हूं, लेकिन ये मैं जानता हूं कि उस पानी की गहराइयों में मुझे तैरने के लिए कितने हाथ पैर मारने पड़ते हैं। तुझे बाहर से मैं शांत दिखता हूं, लेकिन मेरे अंदर जो तूफान है उसको कोई नहीं देख पाता। और जिस रंग की तू बात कर रहा है, भला सफेद भी कोई रंग होता है? मौत के बाद का प्रतीक है सफेद रंग। तो कौवे ने बोला, तू इस जीवन से खुश नहीं है? बोला, बिल्कुल भी नहीं। जीवन हो तो मोर जैसा हो, जिसका रंग देखकर भी तबीयत खुश हो जाती है। दोनों मिलकर मोर के पास गए। बोले, मोर भाई भगवान की तेरे पर असीम कृपा है, क्या जीवन दिया है तुझे, प्रकृति ने तेरा एक एक अंग बड़ी फुर्सत से बनाया है, क्या तेरी आवाज है, लोग तरस जाते हैं तेरी आवाज सुनने के लिए, क्या ही तेरे पंख है, लोग घंटों इंतजार करते हैं तेरे पंख फैलाने का, लोग तेरी तस्वीरें खींचने के लिए तरसते हैं, और तुझे इस राष्ट्र पक्षी का दर्जा मिला हुआ है, बड़ा सुकून भरा जीवन है तेरा। मोर अपनी आंखों में आंसू लिए बोला, किसने बोला कि मेरा जीवन बड़ा सुकून भरा है? ये भी भला कोई जीवन होता है जहां हर सेकंड मौत मेरे माथे पर मंडराती है? और जिन पंखों की तुम बात कर रहे हो, यही मेरे जीवन का सबसे बड़ा दुख है। कब कौन सा जंगली जानवर मुझ पे हमला कर दे, मुझे पल पल चौकन्ना रहना पड़ता है कि कब मेरी जान चली जाए। ना मैं सुकून से बैठ सकता, ना सो सकता, ना खा सकता, और तुम सुकून की बात कर रहे हो। जीवन हो तो कौवे तेरे जैसा, क्या मस्त जिंदगी जीता है तू, कोई टेंशन नहीं, आराम से उड़ान लगाता है, जहां मर्जी आए वहां बैठता है, तुझे अपने जीवन से कोई खतरा नहीं है। मोरल ऑफ द स्टोरी, इस दुनिया में कोई सुखी नहीं है, हर आदमी अपने अपने दुख को लेकर दुखी है। तो कभी भी किसी दूसरे की खुशी को देखकर खुद को दुखी महसूस मत करो।